कैसे हो आप सब। चौधरी टेलीकॉम वालों ने एक नया ऑफर निकाला है। जैसे कि आपको पता है नया साल आ रहा है, नए साल के मौके पे लोगों को क्या चाहिए होता है, नया ऑफर। ये ऑफर किसने निकाला है? चौधरी टेलीकॉम वालों ने। अगर आपको 100 रुपए में फाइनेंस करवाना है, आ जाओ, दिलवा दूंगा। आपके लिए चौधरी टेलीकॉम वालों ने नया ऑफर ये निकाला है कि 100 रुपए में इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई सा भी सामान हो, चौधरी टेलीकॉम से फाइनेंस करवा के ले जाए। इलेक्ट्रॉनिक्स में सामान आपका ये होगा, वॉशिंग मशीन हो गया, फ्रिज हो गया, और क्या बोलते हैं, हीटर हो गया, एसी हो गया, टीवी हो गया। कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स में जो इलेक्ट्रॉनिक्स में सामान आता है वो सभी सामान आपको फाइनेंस करके देगा मात्र 100 रुपए में। लोग सोचते हैं यार डाउन पेमेंट 5,000 10,000 ले लेगा, गलत बात। चौधरी टेलीकॉम वालों ने मात्र 100 रुपए में आपके लिए इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान फाइनेंस करवाने के लिए ऑफर निकाला है। और बताता हूँ ऑफर में आईडी आकी लगेगी। भारत के किसी भी कोने की आईडी अगर आपके पास है तो आपके जेब में भले 10-5,000 को ना हो, 100 रुपए हो, चौधरी टेलीकॉम वाला 100 रुपए लेके खुश हो जाएगा। 100 रुपए में इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान ले जाए, 10,000 से लेकर 25,000 तक का सामान आप 100 रुपए में फाइनेंस करवा